Ahí está el combo. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں فیصل سلیم ولوگز, میں ہوں آپ کا دوست فیصل سلیم. امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو شہزاد صاحب کے ساتھ موجود ہیں جی, ڈبل اے آر ایوری کے اوپر لو برڈز کا بڑا اچھا سیٹ اپ چلا رہے ہیں. ویل سیٹڈ بزنس اور اپنا جاب دونوں ساتھ ساتھ کر رہے ہیں. دونوں میں ہم آپ کو ڈفرینس بتائیں گے کہ یار کدھر آپ کو جانا چاہیے. جو بندے گھر میں بیٹھے ہیں, خاص طور پر میری خواتین مائیں بہنیں جو کچھ نہ کچھ کرنا چاہ رہی ہیں گھر میں بیٹھ کے, ان کے لیے شہزاد صاحب سے ٹپس اینڈ ٹرکس لیں گے. ایسا بزنس ہے کہ آپ چھوٹی سی جگہ پہ بھی شروع کر سکتے ہیں اور ایک پیئر سے بھی اچھا خاصا کما سکتے ہیں. تمام انفارمیشن آپ کو اس ویڈیو کے اندر ملنے والی ہے. اگر ہماری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہے تو لائک شیئر کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں. شہزاد صاحب کا نمبر جس طرح کہ ہمیشہ کی طرح ہر فینسیئر کا نمبر لاسٹ میں چھوڑتے ہیں تاکہ آپ ان سے ڈائریکٹ کوئی نہ کوئی انفارمیشن لے سکیں. ان کی طرف چلتے ہیں اور ان سے انفارمیشن لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. سر بتائیں, ماشاء اللہ ویل سیٹلڈ جاب کر رہے ہیں, اس کے ساتھ پرندوں کی دنیا میں کیوں آئے اور اس دنیا میں آنے کے بعد آپ کو کیا نقصانات ہوئے, کیا فائدے ہوئے, کیا آپ بتانا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی اس میں سے لو برڈ کا ایک ایسا شوق ہے کہ یہ تو ہم بچپن سے, ہمیں میٹرک کی کلاس میں جب ہم تھے تو تب سے ہی ہمیں جو بجری گھر کا شوق تھا تو بجری گھر بریڈ کروایا. پھر درمیان میں کوئی گیپ آیا, چھوڑ دیا. پھر 2014-15 میں دوبارہ لو برڈ پہ اسٹارٹ کیا. تو آہستہ آہستہ بنایا, جب جیسے جیسے دیکھا ایسے ان کو کافی میوٹیشنز آ گئیں, لوگ اس میں ان ہو گئے, ہم نے بھی اس میں انٹری ڈالی اور ماشاءاللہ بہت زیادہ اس میں فائدہ ہوا. تو اس میں ایسے ہے کہ کم ٹائم دے کے, ایک تھوڑا سا لمیٹڈ سا ٹائم, صبح ایک گھنٹہ, شام کو ایک گھنٹہ دے کے ہم برڈ کی کیئر کر کے اس کو اچھے طریقے سے بیڑ لیتے ہیں اور ماشاء اللہ. اور اس کو سیل کرنا, کوئی لو برڈ کو جس طرح کافی لوگ پروموشنز کر رہے ہیں اس کی, تو اتنا مشکل نہیں ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے آپ کو اگر ہم اپ ڈیٹ کرتے ہیں, ساتھ ساتھ اپ ڈیٹ کری جائیں گے, ہر سال نئی چیز جو نئی آ رہی ہے اس کو اپنے سیٹ میں لے کے آئیں گے اور اس کو کراس بریڈ کروا کے تو لے کے چلیں گے, تو ان شاء اللہ فائدہ ہی فائدہ ہے. اگر آپ وہ تو آپ ایک ایز اے بزنس مین انسان کو پتہ ہوتا ہے نا کہ ہر چیز میں اپ گریڈیشن آتی ہے. اگر آپ اپ گریڈیشن لے کے چلتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ پرانی چیزیں, پرانے طریقہ کار, پرانے معاملات ہی لے کے چلتے ہیں تو پھر اس میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو اس میں ساتھ کے ساتھ اگر آپ ہر سال اپنے آپ کو اپ گریڈ کریں تو آپ کو فائدہ ہی ہے. زبردست, بڑی اچھی بات کی ہے شہزاد صاحب نے کہ جو بندے کہتے ہیں کہ یار ہم اسی چیز کے اوپر اڑے رہے ہیں, ایسے نہیں ہوتا. مارکیٹ کے ساتھ چلیں, جو چیزیں لو پرائز میں ہیں وہ لو میں آپ کو ملے گی, جو ہائی پرائز میں وہ ہائی میں ملے گی, اور ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے تو آپ مارکیٹ میں ان رہیں گے, آپ کو کوئی مسئلہ چلے گا. باقی کام سیکھنے کے لیے ہم جیسے یوٹیوبر سے کافی انفارمیشن آپ کو دے رہے ہیں, کافی ویڈیو بنا رہے ہیں. شہزاد صاحب اس ٹائم آپ کے پاس کتنے پیئر لگے ہوئے ہیں؟ اس دفعہ لاسٹ ایئر میں نے 20 پیئرس بریڈ کروائے تھے, اس دفعہ میں اس کو 24 بریڈ کروا رہا ہوں. لاسٹ ایئر میرے پاس صرف اپلائنس تک تھے اور اس سال میں ساتھ میں نے اپنا پیل فیلوز بھی ایڈ کیے ہیں. اب سپلٹ پیل فیلوز بھی ہیں اور اپلائنس بھی ہیں, کریمینو ڈیکینوز بڑھائے ہیں, اپنا البائنو ساتھ بڑھائے ہیں. اچھا ساتھ ساتھ دوستو آپ کو دکھاتے ہیں, تھوڑا سا آپ کو برڈس دکھاتے ہیں شہزاد صاحب کو, ساتھ ساتھ بات چیت ہوتی رہے گی. شہزاد صاحب یہ جو میرا کیمرہ مین دکھا رہا ہے, یہ کون سے برڈ ہیں؟ اس میں البائنو, کریمینو ڈیکینوز, پاربل اپلائنس, گرین اپلائنس, یہ سارے برڈ اس ٹائم ادھر لگے ہوئے ہیں. اچھا جب آپ نے جب آپ نے شروع کیے تھے اس ٹائم آپ کو کون سا اسٹیپ لیا تھا؟ سب سے پہلے میں نے کریمینو ڈیکینو, البائنو کریمینو ڈیکینو پہ میں نے یہ پہلا اسٹیپ لیا. یہ میں نے 3 پیئر لگائے تھے. ماشاء اللہ کیا آؤٹ پٹ آئی ماشاء اللہ, میں سے نکالے لیں اسی میں سے, اسی کو ریوائز کر کر کے میں نے ان سارے سیٹ اپ کو آگے بڑھایا. اس ٹائم میرے پاس تقریباً 15-20 لاکھ کی میوٹیشنز لگی ہوئی ہیں. زبردست. اس ٹائم آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس چیز کا زیادہ ٹرینڈ جا رہا ہے؟ اس دفعہ پیل فیلو, ڈائلیوٹ کافی زیادہ مارکیٹ میں ہیں, ڈائلیوٹ پیل فیلو, سپلٹ پیل فیلو, یہ ساری چیزیں کافی زیادہ ہی ہیں. ڈائلیوٹ اپلائن بھی کافی ہے مارکیٹ. اچھا اس کی نہ ختم ہونے والا ٹرینڈ بھی یہی ہے کہ اس میں جو ڈیلی موٹیشن نئی سے نئی موٹیشن اور پھر ان کو اپلائنس میں ڈالنا, اپلائنس اور پھر اپلائنس میں پار بلو کی جو سب سے ٹاپ موٹیشن ہے اس میں لے کے جانا, یہ ایک انلمیٹڈ ریس ہے جس کو فالو کرتا ہے, فالو کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بندہ چلتا رہتا ہے. جی ہاں بالکل. تو دکھائیں ذرا تھوڑا سا آپ کی جو پیئرنگ کس طرح آپ نے کرنی ہے. اس دفعہ یہ ایک میرے پاس پیئر ہے, اس میں وائلٹ آف لائن, یوونگ آف لائن کا میل ہے اور گرین سپلٹ بلو کی فیمیل ہے آف لائن.
अच्छा इसमें 200 बर्ड्स इसलिए दिखाते हैं कि आप शहजाद साहब के बर्ड्स की क्वालिटी चेक करें और इनकी हेल्थ चेक करें, क्योंकि ये जंगली परिंदा एक आपने कैच कर लिया है, सारे आपने इसके जो जितने भी आपने इसको फीड वगैरह खुद करवानी है, और खुद देना, हर चीज़ आपने खुद देनी है। हाँ, तो इस शहजाद साहब से पूछें, शहजाद साहब कैसे इनकी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं सर? इसमें देखिए सॉफ्ट फूड रेगुलर चलता है इनका, और बाकी मिक्स सीड जो है वो साथ ग्रेट चलती है, तो रेगुलर ये बाकी विटामिन चलते हैं। अच्छा ये कौन सा, ये दिखा रहे थे? ये ग्रीन क्यूबिंग ऑफलाइन, ये फीमेल है। अच्छा। और साथ पार्ब्लू वायलेट पार्ब्लू ऑफलाइन। अच्छा इसमें एक जोड़े के अलावा एक सेट भी चल सकता है, जैसे दो फीमेल एक मेल? हाँ जी, वो लेकिन वन बाई वन चलाना पड़ता है, यानी कि एक दफ़ा भी एक फीमेल यूज करवा के एक मेल को फिर दूसरी फीमेल लगा देते हैं। हाँ जी, एक मेल के साथ मल्टी फीमेल आ जाती हैं। सही है। और काफ़ी ये मैच्योर होते हैं ब्रीडिंग? ये तकरीबन 9 से 10 माह। 9 से 10 माह जी हाँ। जो रेड आई बर्ड है वो 12 से 14 माह। अच्छा इसमें भी फर्क है? हाँ जी, रेड आई बर्ड बड़ा टाइम लेता है। रेड आई की मोर्टेलिटी का इश्यू बनता है, वो क्यों बनता है? वो इन ब्रीडिंग की वजह से, इन ब्रीडिंग जो बच्चे अपने आपस के बच्चे निकले हुए, वो जब उनको आपस में ब्रीड करवाते हैं तो उसकी वजह से उसकी मोर्टेलिटी ज़्यादा होती है। इसलिए कहते हैं ब्लड लाइन को चेंज करना चाहिए, और जो सेंसिबल बंदा है जो चीज़ को समझता है कि मैं इन ब्रीडिंग ना हो उसको रोग कवर कर सकता है, तो वो उस बंदे से चीज़ों को बाय करना चाहिए। ये साइज आपने बड़ा अच्छा रखा हुआ, केज का क्या रखा है? ये साइज है मेरा 3 फुट फ्रंट है। सही। और 1.25 फुट ऊपर से और 1.5 फुट गहरा है। सही हो गया, अच्छे खासे फ्लाइंग कर लेते। हाँ जी, अच्छी खासी फ्लाइंग है। ये दिखा रहा है, ये कौन सा है? ये है अपने इसमें ये है अल्बाइनो। हाँ जी, रेड आई, रेड आई ब्लैक, इसमें साथ पेस्टेलिनो की फीमेल है और अल्बाइनो का मेल है। क्या बनेगी इसमें? अपना बच्चे स्प्लिट के, क्योंकि स्प्लिट के पीस हैं तो साथ रेड आई भी मोस्टली ज़्यादा आए। अच्छा, रेशो क्या है इनकी? रेशो तकरीबन समझ लें कि 50-50 आ जाती है। 50-50 किस चार पाँच सर्वाइव करते हैं? हाँ जी, करते हैं माशाल्लाह। पोस्टिंग भी रखी हुई है आप? पोस्टिंग नहीं मैं करवाता जी, नहीं करवाता। हाँ मैं अपना, हाँ जैनवन जो करते हैं फिर उनको, लेकिन आपस में अपना बर्ड को पोस्ट किसी के लिए 3 है उसके लिए 4 कर दिए, इस तरह से मैनेज करते हैं। हाँ, रोटेट करते हैं, पोस्टिंग नहीं करते। पोस्टिंग नहीं करते। इससे आप क्या समझते हैं, परिंदे की हेल्थ बहुत अच्छी रहती है? हेल्थ भी ठीक करके टाइम मिल जाता है बर्ड को प्रॉपरली, तो वो फिर 3 से 4 क्लच अपने बस मैक्सिमम लेते हैं। वो कह देना जो ममता का प्यार इन्होंने खुद देना है वो दूसरा। जी हाँ जी, वो यानी जो माँ बाप के नीचे बच्चे पलते हैं ना, हाँ। तो वो उसमें वो आगे जाके उनकी ब्रीडिंग अच्छी हाँ, होगी, क्वालिटी अच्छी होगी, क्रॉप वगैरह अच्छा बनेगा। ये मेरा बहुत बेस्ट पेयर है, जो मेले डकिनो का मेल है और क्रीमिनो की फीमेल है। साइज में माशाल्लाह देखें, इसमें बहुत आउट क्लास माशाल्लाह, बहुत अच्छा और हेल्थी साइज है। और क्या आउटपुट निकालते हैं इसके? 4-5 बच्चे माशाल्लाह। और किस वर्किंग में आएंगे ये क्रीमिनो डकिनो अल्बाइनो निकालेंगे? अच्छा, क्या करें दोस्तों माशाल्लाह। नेक्स्ट दिखाएं भाई, ये अल्बाइनोज हैं। ये ऊपर वाला है, ये वायलेट यूविंग का मेल है और पार्ब्लू ऑफलाइन की फीमेल है। क्या कर दो इसकी क्वालिटी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा। अभी कोशिश, ये फर्स्ट क्लच होगा, ये जो मेल है ना, ये इसकी फीमेल मैंने नहीं लगाई है, मेल पिछले साल का ही है। क्वालिटी क्या करें दोस्तों? बड़ा खूबसूरत नफीस किस्म के इन्होंने लगाए हैं ये पेयर। नेक्स्ट, ये मेरे पास स्प्लिट पेल फेलो का पेयर है, इसमें जो यूविंग का वो मेल है और अपना यूविंग ऑफलाइन का मेल है, और ग्रीन सॉरी पार्ब्लू की फीमेल है। पार्ब्लू का इनको मैं तकरीबन 15 से 20 तारीख को इंशाल्लाह बॉक्स। 15 से 20 तारीख को। अच्छा, कुछ क्लच आ भी गए हैं कुछ बंदों ने, वो क्या? वो टेम्परेचर मेंटेन करके कंट्रोल करके तो उन्होंने लिया मैंने। अच्छा, आजकल के मौसम में बारिशों की वजह से बरसात हो जाती है, उनका क्या? वो मैंने ग्रास लगा हुआ है, 24 घंटे चलता है। अच्छा, उससे नहीं होता? हाँ, उससे नहीं होता। और नेक्स्ट कौन सी वर्किंग की है? ये क्रीमिनो। हाँ जी, क्रीमिनो के चिक्स हैं ये पिछले क्लास के। हाँ जी, आखिरी क्लच से। आखिरी क्लच कब हुआ था आखिरी क्लच आपका? ये जून में, मई जून में। यानी कि आपके जितना लेट शुरू होगा उतना लेट चलेंगे? हाँ जी, लेट चलेंगे। वेरी गुड। तो ये 2-4 माह ही मिलते हैं वक्त के? तकरीबन 4 माह। हाँ बस ये रह गए। इसमें पेस्टलिनो की फीमेल है और क्रीमिनो का मेल है, और साथ ही एक बच्चा है मेरा ना, इसका स्प्लिट पेयर फेलो का, ये इधर इन्होंने इनके नीचे पोस्टर किया था, तो ये इन्होंने पाल लिया। ज़बरदस्त।
इधर ये कलोनी में सारा पेल फेलो और पेल फेलो स्प्लिट्स हैं, उसमें ये ग्रीन पेल फेलो का मेल है, ये वाला ये ग्रीन पेल फेलो का मेल है, साथ पार ब्लू अपलाइन स्प्लिट पेल फेलो की फीमेल है। अच्छा, ये इधर से क्या किया आपने, इंपोर्ट करवाई? नहीं, ये इधर से बाइंग किया। सब इधर पाकिस्तान ही लाए? जी हाँ जी हाँ, वो वॉयलेट, ये वॉयलेट की पेल फेलो की फीमेल है, साथ ये पार ब्लू अपलाइन का पार ब्लू मेल है, साथ ये ग्रीन स्प्लिट पेल फेलो का फीमेल है। आपने सब्जा डाला हुआ इसमें? ये मोरिंगा डाला था जी अपना दो दिन पहले, तो ये उन्होंने उसके जो स्टिक्स थी उनको ये इस तरह खाली कर। हाँ जी, खाली। अच्छा, नेचुरल फूड में क्या क्या चीज़ यूज़ करवा रहे हैं? मैं मोस्टली नेचुरल फूड ही यूज़ करवाता हूँ। अच्छा। हाँ जी, कोई कोई इस तरह मल्टीविटामिन बहुत कम यूज़ करवाता हूँ। नेचुरल में मक्सर क्या क्या? उसमें वेजिटेबल्स, गाजर, अच्छा, कद्दू, टींडे, तोरी, इसको आपस में मैश करके, साथ दो तीन अंडे बॉयल करके, साथ ग्रिड मिक्स करके और ऊपर उसका पाउडर डाल के। कैल्शियम के लिए? कैल्शियम के लिए भी मैंने वो जो हमारे आमिर सदीक हैं कराची वाले, उनसे वो सारा सोर्स मंगवाता हूँ। मेरा आगे वो पैकेट नीचे पड़ा हुआ है। अच्छा, वो भी दोस्तों को दिखा देंगे? हाँ, वो मैं ये वाला, ये गोल्डियन का छोटा सा शौक किया हुआ है। अच्छा, ये फर्स्ट टाइम लगाया है? हाँ, ये फर्स्ट टाइम है। ज़बरदस्त। तो इनकी मार्केट भी अच्छी खासी होगी? हाँ जी, बहुत मार्केट है इसमें, बहुत ज़बरदस्त गोल्डियन का काम है। तो ये इनका सीजन कब शुरू होता है? ये भी स्टार्ट है। अच्छा, सर्दियों में? हाँ जी हाँ जी, स्टार्ट है। ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बड़ा खूबसूरत किस्म का इन्होंने केक दिया हुआ है। गोल्डियन को क्या करें, ये कितने किस्त दे देते हैं? ये तीन तीन, चार चार, पाँच पाँच ही निकाल लेते हैं। अच्छा, तो ये भी वही है? जी हाँ, वही। ये जो फ्री फ्लाइंग क्लोनी आपने दी है, ये इसका क्या साइज़ है केज का? ये इसका साइज़ है 3 फुट बाई 2.5 फुट बाई 3 फुट। अच्छा, ऐसे भी 3 फुट है, ठीक है, 11.5 फुट है और अपना की चौड़ाई भी। अच्छा, ऐसे 6 फुट। शहजाद साहब, क्या सोचते हैं, फ्री फ्लाइंग देनी चाहिए बर्ड? देनी चाहिए बर्ड को, लाजमी है, ऑक्सीजन में बहुत ज़रूरी है, बड़े पेड़ों को तो ज़रूर देनी चाहिए। और जो चर्बी वाला सिलसिला है, हाँ, वो उसमें बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, जितना अच्छा वो फ्लाइंग कर। हाँ जी बिल्कुल जी, वैसे भी आपकी वो केज की साइज़ अच्छी है? हाँ, वो भी 3 फुट है, उसमें भी काफ़ी अच्छी साइज़ आ जाती है। और हार्ड फूड में, सॉफ्ट फूड में क्या क्या दे रहे हैं? सॉफ्ट फूड में जैसे आपको बताया कि उसमें वो बीघा दाना होता है। अच्छा। और साथ गाजर, साथ अंडा मिक्स, बॉयल अंडे। हार्ड फूड? और हार्ड फूड में मिक्स सीड, सीड मिक्स, सीड ये भिगो के, ये भी शिमला नहीं, सीड मिक्स नहीं, नहीं, वॉश करने के बगैर ही मिलता। तो क्या कहना चाहेंगे, वीडियो बनाने का मकसद जो सब आप आपको देख रहे हैं वो कुछ इलम हासिल करेंगे कि यार किस तरह का बिजनेस है और कौन सा, मैं फर्स्ट बंदा हूँ, मैं बिल्कुल नया हूँ, मैं किधर से स्टार्ट करूँ? इसमें आप जो फर्स्ट बंदा और नया बंदा है उसको तो कम अज़ कम सीखने के लिए 1 से 2 साल ज़रूरी होते हैं। वो अल्बाइनो से स्टार्ट करें, अल्बाइनो से स्टार्ट करें, उसकी ब्रीडिंग ले, क्योंकि अल्बाइनो को बेचना आपको पता है पाकिस्तान में सबसे आसान काम है। तो वो उसको वो उस डिसहार्ट भी नहीं होगा, तो उसको बेचने में कोई इशू नहीं आएगा और रेट भी उसका इतना नहीं गिरता। तो अल्बाइनो से स्टार्ट करें, उसकी ब्रीडिंग सीखे और फिर म्यूटेशन की तरफ जाए, कम अज़ कम वो 70% कमर्शियल लगाए और 30% म्यूटेशन पर जाए। ज़बरदस्त। कितने टेम्परेचर इनका कितना रिक्वायर है सर? इसका जो बिल्डिंग के लिए अच्छा टेम्परेचर 26-28। अच्छा। इससे नीचे होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। ऊपर नहीं होना चाहिए। और सर्दियों में मैक्सिमम? सर्दियों में आप 14-15 पे भी ठीक है, इससे नीचे भी आ जाते हैं, इतना मसला नहीं है, लावट कोई नहीं होना। ज़बरदस्त। क्या रेशो निकालते हैं इस टाइम, कोई आपने रेशो निकाली है कि आपके पास इतनी म्यूटेशन है 14-15 लाख का आपका ईयरली या मंथली, आप क्या रेशो निकालते हैं यार मुझे ये प्रॉफिट इनमें से आ रही है? इसमें मंथली में तो मिले 1 से 1.5 लाख रुपये। इस साल जो मेरी एक्सपेक्टेशन है ना, वो 1 से 1.5 लाख रुपया मेरा आराम से इससे लगा खर्चा निकलेगा। आप सारी खर्चा निकाल के नई म्यूटेशन भी ऐड करने के बाद। अच्छा, जो आप नेक्स्ट मेरे पास जॉब कर रहे हैं उससे आपको कितना आ रहा है? वो माशाल्लाह मेरी सैलरी तकरीबन 190 है, 1,90,000, लेकिन ये माशाल्लाह बेहतरीन काम है। 1,90,000 को फुल टाइम आपने? तो ये आपने पार्ट टाइम ही है? ये पार्ट टाइम, तो ये उससे अच्छा बिजनेस हुआ फिर? हाँ जी, बहुत बेहतर है। अगर हम इनको बढ़ा दें बिजनेस बहुत बेहतर चीज़ है, बहुत बेहतर चीज़ है। और बाकी फालतू टाइम भी आप उनके साथ गुजार सकते हैं। हाँ जी, ज़बरदस्त जी। दोस्तों, बड़ा एक इन्होंने पॉइंट था कि पार्ट टाइम आप काम करके अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं आप इनसे। और तरीकाकार क्या है? वो यही है तरीकाकार, आपने छोटे स्टेप से शुरू करना है और साथ साथ आपने कुछ काम को सीखना है। सीखने के लिए
शिजाज साहब जैसे भाई मौजूद हैं, इनका नंबर भी छोड़ रहे हैं, इनसे रब्ता करें। काफ़ी वीडियो यूट्यूब के ऊपर पड़ी है, उनसे आप रब्ता करें, सीखें इस चीज़ को, सबसे पहले सीखें, इसकी बीमारी को देखें, इसकी केयर भी हवाले से बातचीत करें, फिर आप काम शुरू कर सकते हैं। वीडियो अगर हमारी अच्छी लगती है तो लाइक से कमेंट जरूर कर दिया करें, दुआओं में याद रखें। शिजाज साहब का नंबर स्क्रीन के ऊपर चल रहा है, इनसे रब्ता करें, और किसी किस्म की इंफॉर्मेशन लेनी है या आप इनसे बर्थ परचेज करें वो भी आप कर सकते हैं, फैसलाबाद में इनकी लोकेशन है, तो मजीद इन्फॉर्मेशन आप नंबर पर दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी दुआ के साथ अल्लाह पाक हम सब हर बीमारी से महफूज रखें, अल्लाह ने ये वाला ये जो बर्ड आप देख रहे हैं तो इनको बता दें कौन सी पेयरिंग है। ये है वॉयलेट यूविंग ऑफलाइन जिसमें मेल है और ग्रीन ऑफलाइन की फीमेल है। ये पास चाहिए दोस्तों, किसी बंदे को चाहिए तो क्या आपने इसका रेट से लगाया? 40,000। 40,000 का ये पेयर आपको मिल गया, या किसी बंदे को चाहिए तो वो शिजाज साहब से नंबर रब्ता कर सकता है, स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहा है।